हेलो दोस्तों, आपका इमेजिन पॉइंट में स्वागत है। दोस्तों, आपके लिए एक गुड न्यूज़ है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपने स्टेनोग्राफर और क्लरिकल ग्रेड के जूनियर असिस्टेंट और पैड अप्रेंटिस के की टाइपिंग के कीबोर्ड का लेआउट आज क्लियर कर दिया है किस में मांगी जाएगी। आप ये ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं। आपको मैं दिखा देता हूँ वीडियो डाउनलोड करके। तो दोस्तों देखिए, ये नोटिस आई है। तो इसमें ये साफ साफ बताया गया है कि फॉर 3 हिंदी कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट मंगल फॉन्ट विल बी यूज्ड एंड देयर ऑप्शन ऑफ कीबोर्ड लेआउट विल बी अवेलेबल फॉर कैंडिडेट। द कैंडिडेट कैन ऑप्शन एनी ऑफ द फॉलोइंग कीबोर्ड लेआउट टू टेक देयर कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट। सेकेंड स्टेज स्टेनोग्राफर टेस्ट स्टेज 3 एंड स्टेनोग्राफर गेट थर्ड पोस्ट एंड कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट सेकेंड फॉर ग्रुप सी पोस्ट इन द दे फील कंफर्टेबल। तो ये आपका इंस्क्रिप्ट, रेमिंगटन गिल और देवनागरी, आपको ये तीनों ऑप्शन मिलेंगे। जो ऑप्शन आप चाहें वो चूज करके आप टाइपिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह एक बहुत अच्छी खबर है क्योंकि बहुत से लड़कों का कन्फ्यूजन था कि किस में होगी, क्योंकि इससे पहले जो आपकी कॉन्टेक्चुअल वाली हुई थी फास्ट ट्रैक कोर्ट की, उसमें इन्होंने लास्ट समय पे टाइपिंग का फ़ॉन्ट बदल दिया था। पहले उसमें रेमिंगटन गिल था, लास्ट में इन्होंने, सॉरी, पहले इनमें इंस्क्रिप्ट था पर बाद में उन्होंने रेमिंगटन गिल कर दिया था, जिससे लड़कों को काफ़ी दिक्कत हुई थी। तो ये आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। तो आप इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।